News Divine, the official broadcast of the Nirankari Mission. Nirankari Mission ki gativiyan dekhiye har mahine ki 10 tarikh ko News Divine mein. The blissful journey of spiritual and social contributions. News Divine. News Divine, news from the divine world of Nirankari Mission. Har mahine ki 10 tarikh ko ek naye episode ke liye dekhte rahiye News Divine. www.nirankari.org par. न्यूज़ डिवाइन के सभी दर्शकों का अगस्त 2015 के इस संस्करण में हम हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करते हैं। नमस्कार, धन निरंकार। दोस्तों, न्यूज़ डिवाइन वो सफ़र है जिसमें यात्रा करते हुए आप न सिर्फ निरंकारी मिशन की आध्यात्मिक व सामाजिक गतिविधियों से अवगत होते हैं बल्कि सदगुरु बाबा हरदेव सिंह जी के दर्शनों के साथ साथ देश विदेश में बसने वाले भक्तजनों के दर्शन भी कर पाते हैं। तो आइए अपने भक्ति भाव को और सुदृढ़ करने की ओर कदम बढ़ाएं और जानें निरंकारी मिशन के प्रचार एवं कल्याणकारी योगदानों को। इस यात्रा में आपका हमसफर रहूंगा मैं, राकेश। सबसे पहले प्रमुख समाचार यानी हेडलाइंस ऑफ द मंथ। ओवरसीज सेल्वेशन टूर ऑफ हिज होलीनेस, मुक्ति पर्व समागम, मिशन ओवरसीज, SNCF डायरी, एक खास मुलाकात एंड अदर न्यूज। और अब समाचार विस्तार से। दोस्तों, जैसे हवाओं का कोई एक ठिकाना नहीं होता, जैसे अमृत वर्षा प्रदान करने वाले बादलों का सफर हमेशा चलता रहता है, वैसे ही साधु संतों के परोपकार की कल्याण यात्रा निरंतर एक मुकाम से दूसरे मुकाम तक चलती रहती है। इसी प्रकार सदगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज के जन कल्याण का प्रयास भी जून, जुलाई और अगस्त 2015 में दूर देशों के जनमानस के प्रति समर्पित रहा। यूके, यूरोप, यूएसए और कनाडा के विभिन्न प्रांतों व शहरों में संपन्न हुई इन यात्राओं का संक्षिप्त ब्यौरा हम आप तक पिछले 2 माह से लेकर आ रहे हैं। इन्हीं यात्राओं के दौरान यानी 1 अगस्त से लेकर 9 अगस्त तक भी सदगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज एवं पूज्य माता जी ने दूर देशों में रहने वाले भक्तों को अपने पावन दर्शनों से अनुग्रहित किया। आइए देखें ये रिपोर्ट। The Divine Salvation Tour of His Holiness moved from the city of Rochester in USA to Toronto in Canada on the eve of 31st of July. His Holiness was welcomed with extreme delight and reverence by thousands of devotees who had been waiting eagerly to receive a glimpse of the Sadguru and seek his blessings. Though it was raining in Toronto when Babaji arrived, the spirit and enthusiasm of the followers could not be dampened. Children, youngsters and elderly, each one was singing and dancing in spiritual bliss. The youngsters also presented some sports items during this welcome program to highlight the spirit of healthy and peaceful cooperation. The Lord Master blessed the devotees who had assembled from various parts of North America during Namaskar on the same day. On the next day, that is 2nd of August, a massive samagam was organized in the huge Toronto Bhavan. A beautiful and inspirational exhibition was also showcased to introduce the mission to various guests, invitees and devotees. The main focus of all these speeches, hymns and poems was the same as it was in Calgary Youth Conference. A world without walls, bridging humanity piece by piece. The congregation was also attended by representatives of various religious, social and government organizations and departments, all of whom seemed deeply impressed and inspired by the ideology and efforts of the mission. Well, good afternoon, everyone. Saints, say with one loving voice, it gives me great honor again to welcome His Holiness Sadguru Baba Hardev Singh Ji Maharaj and Puja Mata Ji to Canada and of course here to Peel region. You know, you have a very inspiring theme for this forum, the world without walls. I know the great work that you have been doing
your blood donor clinics for which you are famous worldwide, your humanitarian and social work, your wonderful and inspiring care for seniors. I wish you well. I wish you Godspeed in your work to build an even better world for us all. A certificate of excellence was also presented to the mission on the occasion. His Holiness Baba Hardev Singh Ji blessed the audience with his kind words. The aim of the mission is to bring about harmony in mankind. We see so much violence. We are seeing so much hatred, people fighting each other on petty matters and creating reasons which have no significance, but they make a mole, a mountain out of a mole, and what they are doing is harmful for whole of mankind, not a particular nation. It affects all lives on this planet. We often say we are a global family, a global village, so it's bound to affect. So what the efforts are being made by right-minded people who believe in human values and who believe that humanity is the only religion which the saints and sages and prophets established since time immemorial. So humanity is the only and only religion. इस विश्व कल्याण यात्रा का अगला पड़ाव था समंदर पार का मुल्क इंग्लैंड। जी हाँ, बाबा जी व पूज्य माता जी 5 अगस्त को नॉर्थ अमेरिका से यूके के शहर बर्मिंगम पहुंच चुके थे। यहाँ हर्षोल्लास के साथ नूरानी जोड़ी का स्वागत किया गया। A blood donation camp was also organized on this day, where numerous devotees and citizens took part. Many local residents and distinguished guests had the privilege of a special audience with His Holiness. On 6th of August, thousands of God lovers gathered in the form of a congregation at the West Midlands Nirankari Satsang Bhavan. Devotees from all over the United Kingdom expressed their joy and delight, sharing the message and teachings of Sadhguru Babaji through poems, songs and speeches. गल है कि West Midlands विच कोई 4.5% population रहती है, तो आधे वर्गे मेरे वर्गे लोग, उन विचों रब नू प्रेम करन वाले सारे ने रब दा कम करन वाले भी सारे ने पर रब दा कम एना उच्चा करके अपना ना रोशन करने वाले थोड़े ने ज़्यादा अच्छी गल है कि असी कम ऐसा करिए कि क्वालिटी दा कम होवे जेड़ी तुहाड़ी सीख है जेड़ी तुहाड़ी शिक्षा है वो ते जाहिर है ही तुसी एने चंगे बाबा जी दी सत्संग उना दी संगत बैठे हो उना दा कीता होया कर्म उना दी मेरा तुहाड़े उते हैं ते बनी रहन। The city mayor and other honorable citizens were also present during the congregation.
His Holiness Babaji was presented the prestigious Queen's Award by the Deputy Lieutenant for the contributions being made by the mission and its volunteers in England and elsewhere to uplift the ethos of humanity and brotherhood. The award was signed by Her Majesty the Queen of England herself. The Queen's Award is the highest honor and award presented for voluntary services. Your Holiness Nirankari Babaji and Pujya Mataji, Dan Nirankar. I wonder if you really know very much about the award that has been made to the Nirankari mission. I would like to tell you just a little bit about it. It started in 2002 at the Queen's Golden Jubilee and very quickly established itself, as you would expect, as the Queen's Award, as the very highest accolade, the greatest achievement and recognition you can make in the world of voluntary service. So it is with great pleasure indeed, as the Deputy Lieutenant, representative of the Queen on this occasion, to present to Your Holiness the certificate signed by Her Majesty that gives to Nirankari Mission the Queen's Award, the highest you can achieve for voluntary service. In the end of the satsang, His Holiness blessed everyone with his blissful message. I got a chance this evening to meet so many other people who have strong faith in God Almighty, who have strong faith in human values, and who are believers in love, compassion, tolerance, peaceful coexistence. And now, just we witnessed that Her Majesty the Queen's Award for voluntary service, which is bestowed upon the mission, which is just now formally handed over by the representatives of the Queen, the Mr. Paul Sabhapat, Lord Lieutenant, and he is present here, and formally handover took place by Mr. Satya Sharma, the Deputy Lieutenant, and also Mr. Simon Topman, Deputy Lieutenant. I am thankful to you all, and it's a privilege and an honor to serve mankind. So this is an ongoing process, and I just visited America, and I remember a few words which was said by once by Martin Luther King Jr. He once said that life's most persistent and urgent question to be asked is, what are you doing for others? Those who believe in human values, humanity, who believe that this whole mankind is a family of God Almighty, all are members of this family, so they always are considerate about others, and they come forward to do their bit in whatever the capacity they are. So indeed you all deserve congratulations, because it is you who have been working hard here in United Kingdom. So many trees you planted, even in the cold, severe conditions in Yorkshire up north, or whether it was a rain conditions, or there were floods, or there were certain walks and certain events which you organized. It is all you who have been participating, so you all deserve this award, which is just handed over to myself, but you are the true deservers. You deserve it all.
So I pray and wish that may Nirankari bless you, that this enthusiasm may ever remain strong and it shouldn't die down. It has to be an ongoing process to give back to the society, to serve the Lord by serving mankind. August 8th and 9th, a huge European samagam was organized in Amsterdam, where devotees and invitees from all over Europe and UK assembled to share the divine message of the mission. His Holiness Babaji also blessed the congregation through his blissful discourse. मित्रों आशा है आपने भी इस विदेश यात्रा में गुरुदेव के साथ साथ यात्रा की होगी और हाँ इन यात्राओं को दोबारा देखने के लिए बस YouTube पर न्यूज़ डिवाइन टाइप कीजिए और किसी भी महीने का एपिसोड आराम से देखिए और आनंद प्राप्त कीजिए खबरों के इस मनोरम सिलसिले में हम आपके साथ बने रहेंगे आप भी हमारे साथ बने रहें हम कुछ ही देर में हाजिर होंगे एक छोटे से विराम के बाद न्यूज डिवाइन आपके लिए लेकर आता है निरंकारी जगत की सूचना व समाचार जिसमें आप देखेंगे सद्गुरु बाबा हरदेव सिंह जी की कल्याण यात्राओं का ब्यौरा सेल्वेशन टूर्स में निरंकारी मिशन की इंटरनेशनल खबरें मिशन ओवरसीज में चैरिटेबल फाउंडेशन द्वारा दिए जा रहे सामाजिक योगदानों की जानकारी SNCF डायरी में और साथ ही समाज के प्रतिष्ठित सज्जनों की विचारधारा से रूबरू होंगे एक खास मुलाकात में देश विदेश के कोने कोने में हो रही निरंकारी जगत की तमाम छोटी बड़ी गतिविधियों की जानकारी के लिए देखते रहिए न्यूज डिवाइन ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर से न्यूज़ डिवाइन में स्वागत है दर्शकों यूं तो सारा साल ही समागमों का सिलसिला निरंतर चलता रहता है पर अगस्त का महीना आते ही शहनशाह बाबा अवतार सिंह जी माता बुधवंती जी व अन्य संतों के जीवन पर रोशनी डालने का समय होता है और उस समागम का नाम होता है मुक्ति पर्व समागम इस वर्ष भी 15 अगस्त को यह समागम दिल्ली में आयोजित किया गया तो चलिए जानते हैं मुक्ति पर्व समागम का विस्तृत ब्यौरा समागमों की लड़ी में 15 अगस्त को दिल्ली में सद्गुरु बाबा जी व पूज्य माता जी की हुजूरी में मुक्ति पर्व समागम आयोजित किया गया जिसमें दिल्ली व NCR के अलावा आसपास के कई राज्यों से आई संगतों ने उत्साहपूर्वक भाग लिया इस समागम में जहां निरंकारी मिशन के पुरातन भक्तों को उनके महान योगदान के लिए याद किया गया वहीं निरंकारी राजमाता जी की शिक्षाओं उनके जीवन के परोपकार पुण्य कार्यों और गुणों को याद कर प्रेरणा ली गई इस अवसर पर भक्तों ने अपने भाव गीत विचार और कविता के माध्यम से व्यक्त किए हमें अगर एक पद प्रदर्शन करने वाला बनना है तो पहले उस मुकाम पे पहुंचने के लिए खुद भी मेहनत करनी पड़ेगी हुक्म में रहना पड़ेगा माता जी ने वो करके दिखाया अंत में सभी को संबोधित करते हुए हुजूर बाबा जी ने फरमाया जब देश की आज़ादी मनाई जा रही इंडिपेंडेंस डे मनाया जा रहा था 1964 में और उसी दिन जगत माता जी ने अपने इस नश्वर शरीर को त्यागा और तब से इस दिन को उस रूप में मनाया गया और सितंबर 69 में जब 17 सितंबर को शहनशाह बाबा अवतार सिंह जी ने अपने नश्वर शरीर को त्यागा तो उसके बाद से 15 अगस्त को ही शहनशाह जगत माता दिवस मनाया जाता रहा और फिर वो भी समय आया जब बाबा गुरबचन सिंह जी ने ये निर्णय लिया कि इस तरह से 15 अगस्त को मुक्ति पर्व के नाम पर इसको मनाया जाए कितने कितने महापुरुषों ने बुज़ुर्गों ने ये तमाम जो सफ़र तय किया ऐसी ऐसी देन दी जिसके कारण ये मिशन रूपी इमारत के आधार बनकर इसके ऊपर इमारत खड़ी हुई तो आज के दिन जहाँ पर उनको
हम श्रद्धा सुमन समर्पित कर रहे हैं, वहाँ पर राजमाता जी को हम याद कर रहे हैं, जिन्होंने तमाम जीवन अपना मानवता को समर्पित किया, समाज के उत्थान के लिए अपने योगदान दिए, घरों और गृहस्थियों को ग्रस्त निभाने की सीख दी। प्रिय दर्शकों, जहां मुक्ति पर्व समागम दिल्ली में एक विशाल रूप में आयोजित हुआ, वहीं दूर देशों में भी संत महात्माओं के जीवन से इस दिन प्रेरणा प्राप्त की गई। भारत के स्वाधीनता दिवस पर शिकागो में इंडिया डे मनाया गया, जहां निरंकारी स्वयंसेवकों ने हिस्सा लिया और वहां सामाजिक स्वाधीनता के साथ साथ आत्मा की आज़ादी पर भी प्रकाश डाला गया। After news from all across the globe, it's time to watch the social efforts being made by the mission and its volunteers in SNCF Diary. अगस्त के महीने में भी SNCF की ओर से देश विदेश के भिन्न भिन्न स्थानों पर सामाजिक कार्य किए गए। वातावरण को स्वच्छ बनाए रखने के लिए जहां मिशन की ओर से समय समय पर सफाई अभियान चलाए जाते हैं, वहीं धरती को हरा भरा रखने के लिए वृक्षारोपण का कार्यक्रम भी किया जाता है। अगस्त के महीने में टाइम्स ऑफ इंडिया ग्रुप की ओर से टाइम्स ऑफ इंडिया हरित अभियान चलाया गया, जिसमें संत निरंकारी चैरिटेबल फाउंडेशन के वॉलंटियर्स सहित लगभग 30,000 निरंकारी भक्तों ने उत्साह पूर्वक भाग लिया। स्वयं सदगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज और पूज्य माता जी ने अपने कर कमलों के द्वारा वृक्षारोपण किया और धरती को हरा भरा रखने तथा वृक्ष की महत्ता की ओर ध्यान दिलाते हुए अपने संदेश में कहा, ऐसे कोई भी ड्राइव होते हैं या मिशन की तरफ से इनिशिएटिव्स लिए जाते हैं, तो उसमें पार्टिसिपेशन बहुत डेडिकेशन के साथ होती है। अपना काम समझकर देश के हित के लिए, एनवायरनमेंट के लिए स्वच्छता अभियान भी चलते हैं, उसमें भी मिशन अरसे से ये कार्य कर रहा है। और केवल दिल्ली की बात नहीं है, हिंदुस्तान के हर प्रांत में स्वच्छता अभियान या फिर ट्री प्लांटेशन ड्राइव्स चलती हैं। और अगर इंटरनेशनल सिनेरियो की बात करें तो तब भी पीछे ही हमें इसी जून में क्वींस अवार्ड मिला इंग्लैंड में, जस्ट फॉर दिस पर्पस के मिशन की पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा रही है कम्युनिटी के लिए, एनवायरनमेंट के लिए। इसी तरह से ऑस्ट्रेलिया में भी एक संस्था की ड्राइव थी बहुत 1 मिलियन ट्रीज की, उसमें भी मिशन को पूरी पूरी पार्टिसिपेशन भी हुई और रिकग्निशन भी हुई। तो ये जो भी कार्य होते हैं ये समूचे कार्य होते हैं, इसमें अपना भी भला होता है औरों का भी भला होता है। लेट्स टॉक अबाउट सो मेनी भक्त्स ऑफ योर हैव कम हियर, यू नो लाइक वी सॉ, यू नो दे हैव कम हियर टू प्लांट 1 लाख ट्रीज, इफ यू कैन टॉक अबाउट इट, कैसा विश्वास आप क्या उनको सीख देते जो आज आपके पहले ही सुबह से इतने सारे लोग आके ट्री प्लांट कर रहे हैं, आप उनके बारे में क्या बोलना चाहते हैं? यही, दिस इज वेरी एनकरेजिंग एंड हार्टिंग टू सी सच अ डेडिकेशन, क्योंकि जैसे कहा कि सब अपना काम समझ के करते हैं, किसी पे आसान वाली बात नहीं कर सोचते कभी भी, क्योंकि लोग इनका मकसद ही यही है कि हम किसी तरह से भी किसी रूप में भी बेहतरी ला सके संसार में, उसमें ये कभी हिचकिचाते नहीं। इस अभियान में जहां टाइम्स ऑफ इंडिया ग्रुप और निरंकारी मिशन के अनुयायी सम्मिलित हुए, वहीं अन्य धार्मिक संस्थाओं के प्रतिनिधियों ने भी उत्साहपूर्वक भाग लिया और निरंकारी मिशन द्वारा किए जा रहे परोपकार पूर्ण कार्यों की सराहना की। आशा दीदी हैं फ्रॉम ब्रह्म कुमारीज एंड हम इनसे जानेंगे कि इस वृक्षारोपण के पावन अवसर पर इनका मानवता के लिए क्या संदेश है। वृक्षारोपण हमें ये एक बहुत सुंदर फीलिंग्स वाइब्रेशंस दे रहा है, इतने सारे लोग बिना किसी भेदभाव के सब एकत्र हुए हैं, तो ये सबको एक करने का भी साधन है। दूसरी बात, वृक्ष हमको कितना कुछ सिखाते हैं, सुख देते हैं, तो हमारी लाइफस्टाइल सिखाते हैं, हमें भी सबको सुख देना है। वृक्ष लेता कुछ नहीं है, देता ही देता है, हम पत्थर मारते हैं फिर भी वो फल देता है, अपने आप को कैसे भी एडजस्ट करके बढ़ाता चलता है, कभी रुकता नहीं है। बाबा जी के साथ हम लोगों का पुराना संबंध है और समय प्रति समय
हम लोग मिलते रहते हैं, आते रहते हैं, उनकी भी हम बहनों के प्रति, ईश्वरी विश्वविद्यालय के प्रति बहुत भावना है। तो इतना अच्छा कार्य कर रहे हैं जहाँ स्पिरिचुअल माइंड्स इकट्ठे हों, तो ज़रूर है वहाँ पे सक्सेस भी होती है, समाज के लिए वो लाभकारी भी होता है। इस हरित अभियान में लगभग 1,20,000 पौधे लगाए गए और तिलपत घाटी को प्रदूषण रहित स्थल बनाने का संकल्प लिया गया। इसी प्रकार दिल्ली के अलावा मुंबई के वडाला में भी अगस्त के महीने में ही संत निरंकारी चैरिटेबल फाउंडेशन की ओर से पेड़ लगाकर धरती को हरा भरा रखने का संदेश दिया गया। और इसके अलावा विदेशों में वृक्षारोपण अभियान के अनेक कार्यक्रम आयोजित हुए। 1 और 4 अगस्त को दिल्ली के धीरपुर व तिलक नगर के निरंकारी पब्लिक स्कूल में एक हेल्थ चेकअप कैंप लगाया गया, जिसमें जहां बच्चों के सामान्य स्वास्थ्य की जांच की गई, वहीं उन्हें स्वस्थ जीवन जीने से संबंधित जानकारी भी दी गई। अगस्त के महीने में ही एक्यूप्रेशर एवं सुजोग थेरेपी का ट्रेनिंग कैंप भी लगाया गया। इस कैंप में एक्यूप्रेशर पद्धति द्वारा लोगों को रोगों का निदान करने हेतु जानकारी दी गई। ब्लड डोनेशन की लड़ी में अगस्त के महीने में भिन्न भिन्न स्थानों पर ब्लड डोनेशन कैंप्स लगाए गए। चंडीगढ़ में मोहाली, महाराष्ट्र में हिंगनघाट, मुंबई में गोरेगांव और वर्ली, इसके अलावा पोर्ट ब्लेयर, सांभा, सादुल शहर और दिल्ली में नारायणा प्रमुख स्थान रहे। यहाँ पर सैकड़ों की संख्या में निरंकारी भक्तों ने रक्तदान कर सतगुरु बाबा जी की शिक्षाओं को सार्थक किया। ब्लड डोनेशन कैंप्स में जहाँ बड़ी संख्या में निरंकारी भक्तों ने रक्तदान किया, वहीं स्थान स्थान पर रैलियां निकालकर रक्तदान करने के लिए जनमानस को जागरूक भी किया। संत निरंकारी चैरिटेबल फाउंडेशन की ओर से तेलंगाना के धर्मापुरी में गोदावरी नदी के तट पर पुष्कर मेले के दौरान आए हुए श्रद्धालुओं की निष्काम सेवा की गई। यहां पर SNCF के स्वयं सेवकों ने जहां मेले में साफ सफाई की, वहीं यात्रियों की सुविधा के लिए निरंकारी स्वयं सेवकों ने अनेक प्रकार के योगदान किए। मिशन के इस कार्य की आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री N. चंद्रबाबू नायडू सहित अनेक गणमान्य सज्जनों ने भूरी भूरी प्रशंसा की। अगस्त के महीने में ही संत निरंकारी चैरिटेबल फाउंडेशन की ओर से तिलक नगर में चल रहे निरंकारी वोकेशनल सेंटर में विभिन्न कोर्स कंप्लीट होने पर छात्र छात्राओं को सर्टिफिकेट वितरित किए गए। 28 अगस्त को मुंबई के ठाणे में 26वीं ठाणे वर्षा मैराथन के अवसर पर संत निरंकारी चैरिटेबल फाउंडेशन की ओर से रन फॉर वननेस का आयोजन किया गया, जिसमें निरंकारी सेवा दल के सदस्य, SNCF के वॉलंटियर्स, स्कूली बच्चे और 29 एथलीट समेत लगभग 15,000 लोगों ने भाग लिया। ये दौड़ मुंबई के TMC ग्राउंड से आरंभ होकर लगभग 20 किलोमीटर की दूरी को विभिन्न स्तरों में तय करते हुए वननेस का नारा लगाते हुए चली। इस आयोजन का उद्घाटन PWD मिनिस्टर श्री एकनाथ शिंदे ने किया। ठाणे के मेयर श्री संजय मोरे ने हरी झंडी दिखाकर इस दौड़ का शुभारंभ किया। अंत में विजेताओं को ट्रॉफी और सर्टिफिकेट प्रदान कर सम्मानित किया गया। इस अवसर पर जहां निरंकारी मिशन के संयोजक, मुखी, जोनल इंचार्ज और सेवा दल के अधिकारी उपस्थित थे, वहीं स्थानीय MLA और TV फिल्म अभिनेता और अनेक गणमान्य सज्जनों ने भी उपस्थित होकर भाग लेने वालों का हौसला बढ़ाया। So that was a brief compilation of the social endeavors of the mission. Let us move now to the next section. But before moving ahead, let us take a short message break. Listen to this beautiful message and we shall be back with you in no time. First Target is a quality magazine. It does exactly what it says on the tin. It's universal. A random flicker through the pages of this magazine shows contributors from America, Canada, Australia, Dubai, Canuck, and Warsaw, where I'm from. So I really do feel as if I'm part of a universal family. I think it gives a great opportunity for like writers and poets to express themselves when it comes to things like spirituality. Have you subscribed to it? The eclectic mix is just so informative and you just can't fail to find something that really sort of penetrates, really touches you on a deeper level. Because I think with so many different things that are causing divide in and around the world, anything that brings people together,
It's a great thing. This magazine is phenomenal. In the world today of materialism and different kinds of media and messages out there, we really need something like this. And for me, the Universe of Target is very inspirational. It's very innovative in terms of its themes. And it makes me analyse my spirituality and where I stand. To sum it up in three words, I call it a platform of love. And if you want me to sum it up in three words, I'll do it in two. Soul food. Love, literature, brainwaves and light bulbs. My neurons positively charged when I peruse through the Universal Target. That's how I feel, and I want you to feel the same. Subscribe. न्यूज डिवाइन में सभी दर्शकों का पुनः स्वागत. दोस्तों, अब कदम बढ़ाते हैं अपने अगले सेक्शन की ओर, जो है एक खास मुलाकात. जी हाँ, इस बार हमारे साथ हैं सिंगापुर से विशेष पधारी कथक नृत्यांगना श्रीमती अंजुम उपाध्याय, जो मिशन की शिक्षाओं पर और गुरु की महत्ता पर अपने विचार अभिव्यक्त कर रही हैं. तो आइए करते हैं एक खास मुलाकात. तो आज हम आपकी मुलाकात कराने वाले हैं बहन अंजुम उपाध्याय जी से, जो शादी से पहले इनका नाम अंजुम भारती जी था और शादी के बाद इनको अंजुम उपाध्याय जी के नाम से जाना जाता है. तो आइए इनसे हम जानेंगे कि इस निरंकारी मिशन से जुड़ने से पहले इनकी जो दिनचर्या थी, अवस्था थी, वो किस प्रकार की थी, और ये ज्ञान लेने के बाद इनके जीवन में क्या बदलाव आया है. मेरी पैदाइश ऋषिकेश में हुई. मैं माता पिता की इकलौती बेटी, और फिर स्कूल, कॉलेज एंड देन कहते हैं कि ईश्वर ने मुझे इस संगीत की कला से भी नवाजा, और उसको सीखने के लिए मैं दिल्ली आई. दिल्ली में गुरु गीतांजलि लाल जी के सानिध्य में मैंने, जो कि कथक के बहुत एक महान गुरु हैं, बहुत बड़ी हस्ती हैं, उन्होंने मुझे उसमें बहुत ही सुंदर तरीके से उन्होंने वो मुझे शिक्षा दी. और जैसा कि होता है क्लासिकल परफॉर्मेंसेज में, मोस्टली हम लोगों को स्तुति करनी होती है, वंदना करनी होती है, बहुत सारे देवी देवताओं और मैथोलॉजिकल स्टोरीज पे हमको गुरुओं का इस तरह का आदेश है कि हम उस पे ही ज़्यादातर कॉम्पोजिशन और आगे आने वाले स्टूडेंट्स को हम सिखाते भी हैं. बहुत अच्छा लगता था, स्तुति होती थी, हम करा करते थे उसको, गुरु बहुत अच्छे से समझाती भी थी, गुरु भक्ति भी करते थे हर तरीके से, जो जैसा जितनी समझ के साथ में. पहले जो एक सोच होती थी कि हम हर चीज़ कर रहे हैं, कुछ वंदना कर रहे हैं, स्तुति कर रहे हैं, कुछ भी हम भगवान का नाम ले रहे हैं, खुदा का नाम ले रहे हैं, या जैसे भी है लेते थे, लेकिन जब इसको साक्षात देखा, सद्गुरु ने समझाया, उसको बताया, तो आज वो सिर्फ ये नहीं कि डू गुड एंड बी गुड ऐसा वाला नहीं है, उसको कंप्लीट पूरी तरीके से कैसे करना है वो उसको समझाता है, कि सिर्फ ये गानों में नहीं है कि या कुंदेंदु तुषार हार धवला या श्वेत पद्मासना, नहीं नहीं, जब आज भी हम बाबा जी की तरफ देखते हैं तो हमें साक्षात नज़र आता है, और आज हम उसको बहुत बहुत उसको समझते हैं और उसको जान के एहसास करके उस चीज़ को लाने की कोशिश करते हैं. और भगवान को जानने के बाद, देखने के बाद, तो उसकी सिर्फ उस्तत या उसकी स्तुति की जाती है. जी, ये तो हुई अध्यात्म की बात, लेकिन इसके साथ साथ अंजुम जी, जो एक संसारिक नज़रिए में जिस प्रकार से संसार को देखा जाता है, जो पर्सपेक्टिव होता है, उसमें आपके क्या चेंज आया? जब हम कहते हैं ना कि उस निरंकार को इतना करीब से इतना जानने के बाद में अपने आप ही हमको ऐसा एहसास हो जाता है कि संसार हो चाहे कुछ भी, उसके बिना सब अधूरा ही है. पूर्ण तो तभी है जब हम हर चीज़ उस पर निछावर करते हैं. जिस तरह से सद्गुरु बाबा हरदेव जी ने मुझ पर इतनी रहमतें, इतनी खुशियाँ दी हैं, उनका हाथ थाम के मैंने इस कला जगत, पूरी ज़िंदगी में बहुत कुछ पाया, और इस
शास्त्रीय नृत्य में हमें बहुत कुछ सिखाने का, नए बच्चों का बहुत मौका मिलता है। तो बस इस तरह की एक मन में हमेशा उस निरंकार से अरदास रहती है, दुआ रहती है कि डांस तो करें, कला तो करें, लेकिन जो उसके माध्यम से हम अपने सद्गुरु का जो जो मैसेज है, जो उसकी सब सिखलाई है, वो हम जो है आगे आने वाली पीढ़ी या जो भी हमसे जुड़ते हैं, हम उनको वो उस उसको सौंपें, अपनी कला के माध्यम से बाबा जी के मैसेज को आगे लेके चलना है, और वो शक्ति दे इतनी, वो उतना सामर्थ्य दे कि हम जो उसका पैगाम है वो दुनिया के कोने कोने में पहुंचाएं, और हमेशा तह जिंदगी उसके चरणों से जुड़े। तो दोस्तों, इस सेक्शन एक खास मुलाकात के बाद अब समय है अपने अंतिम सेक्शन की ओर कदम बढ़ाने का, जो है अन्य समाचार। तो आइए देखते हैं अन्य समाचार। अगस्त के महीने में 1 तारीख को मुंबई में तथा 7 व 8 तारीख को इलाहाबाद में प्रचार विभाग की ओर से निरंकारी यूथ वर्कशॉप लगाई गई, जिसमें युवाओं को न केवल मिशन के इतिहास और विचारधाराओं से रूबरू कराया गया, बल्कि मिशन के प्रचार प्रसार हेतु महत्वपूर्ण जानकारियां भी दी गईं। इस वर्कशॉप में बड़ी संख्या में युवाओं ने उत्साहपूर्वक भाग लिया। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि देश विदेश के भिन्न भिन्न स्थानों पर वर्ष भर प्रांतीय समागमों के अलावा बाल समागम, इंग्लिश मीडियम समागम और महिला समागम आयोजित होते रहते हैं। इसी लड़ी में अगस्त के महीने में भी अनेकों स्थानों पर बाल समागमों आदि का आयोजन हुआ। समागमों के दौरान तो निरंकारी प्रदर्शनी का आयोजन होता ही है, इसके अलावा भी देश विदेश के भिन्न भिन्न स्थानों पर मिशन के इतिहास व विचारधारा को प्रदर्शित करती आध्यात्मिक प्रदर्शनी लगाई गई। अगस्त के महीने में भी दिल्ली में 26, 27, 28 व 29 तारीख को पहली बार रोहिणी में एक आध्यात्मिक प्रदर्शनी लगाई गई, जिसका उद्घाटन स्पेशल कमिश्नर ऑफ पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन श्रीमती विमला मेहरा ने किया। मुझे पहली बार आप लोगों की मिशन में आने का मौका मिला है। सुनते रहते थे बाहर से, लेकिन अंदर से देखने का, पहली बार एक फंक्शन अटेंड करने का मौका मिला है। तो आप लोगों ने मुझे इतना सम्मान दिया, उसके लिए मैं आपके प्रति आभार प्रकट करना चाहती हूँ। आप लोगों का मिशन समाज में भाईचारा, प्यार और मोहब्बत को बढ़ाना है, ताकि सब लोग प्यार से रह सके। इस प्रदर्शनी को देखने जहां सैकड़ों की संख्या में निरंकारी भक्त पहुंचे, वहीं भिन्न भिन्न स्कूलों से छात्र छात्राओं और स्थानीय नागरिकों आदि ने भी इस प्रेरक प्रदर्शनी का लाभ उठाया। इस अवसर पर स्थानीय निगम पार्षद समेत अनेकों गणमान्य सज्जन उपस्थित थे, जो प्रदर्शनी के माध्यम से निरंकारी मिशन की विचारधारा से रूबरू हुए और मिशन के कार्यों की प्रशंसा की। अध्यात्म का जो संदेश है, मैं समझता हूँ कि बहुत ज़रूरी है, पूरे देश के लिए नहीं बल्कि पूरे राष्ट्र के लिए आज के दिन में बहुत आवश्यक है, क्योंकि इससे भाईचारा और प्रेम जो आजकल बहुत कम हो गया लोगों में, तो मुझे लगता है इस सबसे ऊपर उठने के लिए ये प्रदर्शनी और बाबा जी का संदेश जो है वो घर घर में जाना चाहिए। ये जो प्रदर्शनी है, इसका नाम है निरंकारी आध्यात्मिक प्रदर्शनी। ये प्रदर्शनी हम लोगों के विकास के लिए, जागरूकता के लिए, नौजवानों को सही दिशा प्रदान करने के लिए, देश के उत्थान के लिए, समाज का सहायक साबित हम कैसे हो सकते हैं, नारी का उत्थान कैसे हो सकता है, इस प्रदर्शनी में वो हम दिखाने का प्रयास करते हैं। एकत्व कैसे आ सकता है, भाईचारा कैसे हो सकता है, प्रेमा भाव कैसे हो सकता है, एक परमात्मा की हम संतान होते हुए अलग अलग बटे हैं, वो सारे दृश्यों द्वारा, हम चित्रों द्वारा लोगों को दिखाने का प्रयास करते हैं, ताकि उनका माइंड चेंज हो जाए, उनका ध्यान बदल जाए और वो कुरीतियों के बजाय समाज के सुधार में अपना विकास दे सके। इसलिए हमने इसका नाम निरंकारी आध्यात्मिक प्रदर्शनी रखा है। इस साल हमने जनवरी से लेकर के 18 जगह पर हिंदुस्तान के अलग अलग शहरों में लगाई है, लेकिन इस बार दिल्ली के अंदर हमने ये पहली बार ऐतिहासिक प्रदर्शनी सेक्टर 16 रोहिणी के अंदर लगाई है। अगस्त के महीने में ही निरंकारी मिशन की पत्र पत्रिकाओं को बढ़ावा देने के लिए निरंकारी मिशन की ओर से मुंबई के चैम्बूर सत्संग भवन में एक शिविर लगाया गया, जिसमें मुंबई के अलावा अलग अलग प्रांतों से आए लेखक लेखिकाओं व प्रकाशन विभाग में सेवारत सेवादारों ने उत्साहपूर्वक भाग लिया।
इसी प्रकार दिल्ली में निरंकारी प्रेस एंड पब्लिसिटी डिपार्टमेंट की ओर से लाजपत नगर सत्संग भवन में एक मीडिया ट्रेनिंग वर्कशॉप लगाई गई, जिसमें मीडिया से संबंधित गतिविधियों की जानकारी दी गई। जो सफर प्यार से कट जाए वो प्यारा है सफर। देखिए ना, प्रेम और भक्ति के समाचारों का ये सिलसिला भी लगता है पलभर में ही संपन्न हो गया। इसीलिए तो सदगुरु बाबा जी पूरे विश्व में प्रभु भक्ति, प्रेम और आपसी भाईचारे के अमर संदेश को जन जन तक पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। और ये यात्रा आदिकाल से असंख्य संतों, पीरों व पैगंबरों ने इसी प्रकार जारी रखी। न्यूज़ डिवाइन की टीम की ओर से हम भी निरंतर ये प्रयास करते रहेंगे कि ये रूहानी खबरें आप तक लाते रहें। और सदगुरु निराकार से यही प्रार्थना करते हैं कि हमें ऐसा करने का बल, बुद्धि और विवेक बख्शें। फिलहाल अगले एपिसोड तक आपको इजाज़त देनी होगी और ये वादा करना होगा कि आप अपने फीडबैक्स और सजेशंस हमें newsdivine@nirankari.org पर भेजते रहेंगे। तो मिलते हैं अगले महीने यानी अक्टूबर की 10 तारीख को। नमस्कार, धन निरंकार।